हुजूर फरमाने लगे जो रब के बंदे होते हैं वो ऐश परस्त नहीं होते, जो अल्लाह के बंदे होते हैं वो ऐश परस्त। फरमाया ऐश परस्ती वाली जिंदगी से बचना। अल्लाह के बंदे कौन होते हैं? कुन फिद दुनिया का अन्ना का गरीब नवाबिरुन सबील। फरमाया दुनिया में यूं रहना जैसे मुसाफिर रहते हैं। सदा बूटे हरे रहंदे मैं लज पाला।